नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टीसी टेलर चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो बड़ी मशीन की डिब्बी है और इसका जो नीचे का धागा है, यानी कि इस पत्ती से जो धागा खींचते हैं, तो अगर बिल्कुल लूज निकलता है, मान लीजिए आपने पेंच फुल टाइट कर दिया इसका ये वाला, और फिर भी ये धागा बिल्कुल ही लूज है, तो इसको आप किस तरीके से सही कर सकते हैं। क्योंकि पेंच तो आपने फुल टाइट कर दिया, अब इससे ज़्यादा आप पेंच टाइट नहीं कर सकते और धागा फिर भी इस पत्ती से लूज आ रहा है। तो ऐसे में बहुत से लोग सोचते हैं कि ये डिब्बी हमारी ख़राब हो गई है और इसको नई लेना चाहिए, तो वो नई ले लेते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि ये पत्ती जो होती है, तो जब ज़्यादा टाइट कर देते हैं तो या क्या है, थोड़ी सी ज़्यादा पुरानी हो जाती है तो सीधी हो जाती है, तो इसकी वजह से जो है ये धागे को टाइट नहीं कर पाती है। तो मैं इसमें एक ऐसा तरीका बताऊँगा जिससे जो है आप कितना भी मतलब बिल्कुल फ्री हो धागा आपका, और जितना चाहें उतना टाइट आप कर सकते हैं अपनी डिब्बी से आसानी से। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है नीचे का धागा टाइट करने में, यानी कि वो टाइट ही नहीं हो रहा है, तो आप बहुत ही आसानी से इसको टाइट कर सकते हैं। तो क्या करना होगा, तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो इसके लिए देखिए, हम यहाँ पर अब हमारे पास टेस्टर भी है, पर इससे जो है आसानी से खुल जाता है। टेस्टर में क्या है, थोड़ा सा कभी कभार मोटा मतलब टेस्टर होता है, तो उससे प्रॉब्लम हो जाती है, खुलता नहीं जल्दी या टाइट नहीं हो पाता है पूरी तरीके से। तो देखिए हमने खोल लिया सिंपल सा, और इसको कहीं ऐसी जगह रख दें कि ये घूमे नहीं। तो इसको हमने निकाल दिया, इसको अलग रख देते हैं जब तक के लिए। हम यहाँ पर इसके अंदर रख देते हैं। ओके, ये हमने रख दिया इसके अंदर। तो देखिए इसके लिए आपको अब क्या करना है, तो इसको हम सबसे पहले उठाएंगे और इधर साइड में कर देना है, और इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। ओके, जो भी है, और पत्ती के नीचे की साइड में भी देख लेना है, कुछ कचरा वगैरह हो तो साफ़ कर लें। तो हम सुई से या फिर पेंचकस से, मतलब जिससे इच्छा हो उससे आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है, कुछ रहे ना। उसके बाद आपको क्या करना है, इधर साइड में लाना है, इधर साइड में लाना है। देख लेना है आपकी बहुत ज़्यादा पुरानी पत्ती तो नहीं है, बहुत ज़्यादा पुरानी हो तो बहुत ज़्यादा नहीं, आपको दबाना है नीचे, वो तो टूट जाएगी। ओके, वरना वो टूट सकती है। तो आपको हल्का सा इसको नीचे दबाना है, यानी कि ये मुड़ जाना चाहिए। ये देखिए, इसको हम इधर साइड में दबा रहे हैं, इसको आपको हल्का सा ऐसे करके दबा लेना, हल्का सा दबाना है, ये ऐसे करके ये दब गई। ओके, अब आपको ऐसा करके देख लेना है इधर साइड में रख के कि बीच में इसके गैप है कि नहीं है। तो ये अब देख लेना है आपको, इधर साइड में आपने रखी, इसके अंदर गैप है कि नहीं है, क्योंकि गैप होगा इसके अंदर तभी ये मतलब काम करेगी। अब ये देखिए गैप है, तो हम यहाँ पर पेंच लगाएंगे, तो ऐसा करके ये बिल्कुल दब जाएगी, है ना, दिख रही है। तो इस तरीके से, तो अगर गैप नहीं होगा तो यहाँ पर ये चीज़ सीधी रहेगी, इधर साइड का हिस्सा, तो फिर आपका धागा नहीं सही होगा, मतलब नहीं जो है टाइट होगा। तो मोड़ के इस तरीके से आप देख लें। ओके, उसके बाद आपको क्या करना, वही पेंच आपको दोबारा से लगा देना है। अब इस पेंच को लगाने का तरीका देखिए, इसको आपको दबाना है, इसको दबाना है। ओके, इसको बीच में दबा के और इसको रख देना है। और अगर आपके पास टेस्टर हो तो टेस्टर से इसको टाइट कर लें, और वरना इसको बोबिन से भी कर सकते हैं। लेकिन जो टेस्टर से टाइट जो है, अच्छा टेस्टर से होता है, पर बोबिन से भी आप कर सकते हैं इस तरीके से जैसे हम कर रहे हैं। इसको आपको पट्टी को दबाए रहना है, वरना ये टाइट नहीं होगा, क्योंकि पत्ती उठी हुई होती है ना थोड़ी सी, और उठी होगी तो पेंच तो छोटा सा ही है, तो आपका नीचे जाएगा कैसे चूड़ी में, तो इसलिए। तो देखिए हम इस वाले अंगूठे से दबाए हैं इसको, पत्ती को। और ये पेंच टाइट हो गया। अब यहाँ पर देखिए बिल्कुल ही मतलब चपकी हुई है इसमें पत्ती, तो धागा यानी कि बहुत ज़्यादा टाइट हो गया, ये देखिए।
अब बहुत ज़्यादा ये धागा टाइट हो गया है। ये देखिए आवाज़ करेगा, आवाज़ से आप पहचान लीजिएगा। मैंने ये माइक लगाया है, आप देखिएगा ये काफ़ी टाइट है। तो इस तरीके से आप टाइट कर सकते हैं, मगर ये बहुत ज़्यादा ओवर टाइट है। अगर मान लीजिए ढीला कर रहे हैं तब भी आपका ओवर टाइट हो गया है या बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है, तो आप क्या करें, यहाँ पर आपको नाखून लगाना है और हल्का सा इसको उठा लेना है, कस के थोड़ा सा ऐसे करके उठाना है, तो ये सीधी हो जाएगी थोड़ी सी। अब देखिए हम इसको लूज करते हैं, तो यहाँ से हम इसको उठाएंगे और ये हमने सीधी कर दी। तो देखिए अब आवाज़ इतनी नहीं कर रही, बिल्कुल सही है। चाहे तो आप पेंच जो है इसको ढीला करके थोड़ा सा चला सकते हैं, लेकिन हम पेंच फुल टाइट रखते हैं और अपने हिसाब से इसी तरीके से करते हैं। तो आप देखिए इसका हम खींच रहे हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, तो अब जो है अब बिल्कुल ये सही है। तो इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको ढीला या टाइट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।